मालेगाव भिक्खू चौकात दोन हजार आठ मध्ये झालेल्या बॉम्बस्फोट खटल्याचा निकाल उद्या एकतीस जुलै येण्याची शक्यता असून सतरा वर्षानंतर निकाल लागत असल्याने काय निकाल लागतो याकडे देशाचे लक्ष लागले आहे न्यायालयाने दोषींना कठोर शिक्षा द्यावी अशी अपेक्षा बॉम्बस्फोटात मृत्युमुखी पडलेल्या मृत व जखमींच्या कुटुंबियांनी व्यक्त केली आहेत न्यायदेवतेवर विश्वास सुद्धा व्यक्त केला आहे एकोणतीस सप्टेंबर दोन हजार आठ साली सायंकाळच्या भिकू चौकात बॉम्बस्फोटात सहाच्या वर निष्पाप नागरिक मृत्युमुखी पडले होते तर शंभरच्या वर नागरिक जखमी झाले होते बॉम्बस्फोट करिता वापरण्यात आलेली दुचाकी हिंदुत्ववादी नेत्या साध्वी प्रज्ञासिंह यांचे असल्याचे पोलीस तपासात निष्पन्न झाले होते उद्या एकतीस जुलैला या खटल्याचा निकाल लागल्याची शक्यता झाली आहे त्यामुळे हा खटला पुन्हा एकदा चर्चेत आला आहे दरम्यान या बॉम्बस्फोटात मृत्युमुखी पडलेल्या व जखमी झालेल्यांच्या कुटुंबियांना आजही न्यायाची प्रतीक्षा कायम आहे त्यापैकी एक, एक असलेली लियाकत शेख यांची दहा वर्षाची चिमुर्डी फरहीन मृत्युमुखी पडली होती फरदीन पाव वडाप आणण्याकरिता भिक्खू चौकात गेली असता ती त्या ठिकाणी गतप्राण झाली होती आज ही तिचे वृद्ध वडिल व कुटुंब तिचा आठवनीत जगत आहे न्यायालयावर विश्वास आहे न्याय नक्की मिळेल अशी अपेक्षा त्यांनी व्यक्त केली आहे 29 सप्टेंबर 2008 को मालेगांव शहर और पवित्र रमजान महीने में भिक्खु चौक में ब्लास्ट हुआ कई लोग शहीद हो गए कई लोग जख्मी हुए कई पुलिस कर्मी भी उसके अंदर इंजर्ड हुए मोकोका में जो ट्रायल चला है जो 31 तारीख को उसका निकाल आने वाला है मालेगांव शहर नहीं बल्कि पूरे देश की अपेक्षा है कि हमको न्याय मिलेगा इंसाफ मिलेगा और दो भिक्कू चौक का जो ब्लास्ट हुआ था वो रमज़ान मुबारक के आखिरी अयाम में जब लोग तरावी पढ़कर कर भिक्कू चौक पर बड़ी तादाद में जमा होते हैं वहाँ पर जो है ये ब्लास्ट हुआ था और उस ब्लास्ट के अंदर जिस मोटरसाइकिल के ऊपर बम नस्ब किया गया था वो मोटरसाइकिल साधवी प्रगिया सिंह के नाम पर रजिस्टर थी वहाँ से मुल्क के लोगों को सोचने का ये मौक़ा मिला कि ये दहशत गर्दी जो हमेशा मुसलमानों की तरफ इल्ज़ाम के तौर पर रहती थी अब इसका रुख दूसरी तरफ हो रहा है हिंदू हिंदुत्वा तो फ़िरका परस्त पार्टियाँ भी इसमें मुलविस हो सकती और वहाँ से जब इसकी जो है तफ्तीश शुरू हुई तो फिर उसमें कर्नल पुरोहित है असीमा नंद है साध्वी प्रग्या सिंह है और भी लोग उसमें मिले और जब एनआईए बनी तो उनकी इंक्वायरी में ये बात आई कि ये मामला कहाँ से कहाँ तक है मालेगाव को जिस तरह टारगेट किया गया था इसका प्रोग्राम कुंभ मेले के अंदर इलाहाबाद में बनाया गया वहाँ से जब वो लैपटॉप मिला जो असीमा और कर्नल पुरोहित के पास था तो जो प्रोग्राम उसमें दिया गया था उस प्रोग्राम के मुताबिक देश में ब्लास्ट होता रहा मालेगांव उसी सिलसिले की एक कड़ी थी और हमें पूरी उम्मीद है कि कोर्ट तमाम सबूत शवाहिद को देख करके फैसला करेगी और माल देश की आवाम को इंसाफ मिलेगा ख़ास तौर पर मालेगांव की आवाम को उसमें इंसाफ़ मिलेगा और साध्वी प्रग्या सिंह हो और उनकी टीम के जितने लोग हैं उन तमाम लोगों को सज़ा मिलेगी